हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक। तो देखते हैं, पीएम मोदी कंडेम्स राहुल गांधीज रिमार्क ऑन हिंदुज्म, स्पार्क्स अप्रोर इन लोकसभा। देखते हैं क्या बोला था इसने हिंदुज्म के ऊपर राहुल गांधी ने। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले, अगर आप चैनल पर नए हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से पहले सब्सक्राइब के बटन और बेल आइकन को क्लिक कर लो, ताकि आपको हमारे सारे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे हम अपलोड करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आता है प्लीज लाइक कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। हिंदू धर्म में साफ लिखा है, सत्य के साथ खड़ा होना चाहिए, सत्य से पीछे नहीं हटना चाहिए। आप हिंदू हो ही नहीं। पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना कमजोर विषय है। नरेंद्र मोदी जी पूरा हिंदू समाज नहीं है, बीजेपी पूरा हिंदू समाज नहीं है। I was telling, going to tell him to, you know what? वो ज्यादा ही उसमें ना हो गई है। By showing an image, image of our refuge. Yeah? Okay? सर शिव जी की फोटो नहीं दिखा सकते सर? एक मिनट पानी सुबह सर शिव जी की फोटो मना है सर? एक मिनट सर, मना है तो रख देता हूँ। नो, एक मिनट प्लीज। आपने सवाल उठाया, आपके माननीय सदस्य गण 353 का नियम बता रहे थे, 352 का नियम बताया। नो प्लीज क्या ऐसे ठप कर। आपने कहा इस नियम प्रक्रिया से सदन चलना चाहिए। नियम प्रक्रिया में कोई भी प्ले कार्ड, कोई भी चिन्ह को सदन में नहीं दिखाया जा सकता। हाँ। आपने कहा नियम से ऐसा नहीं है। माइक दीजिए सर जी। सर क्या इस हाउस में शिव जी की फोटो दिखाना मना है? हाँ, आप बस ये बता दीजिए सर, मना है या नहीं कोई भी चित्र को दिखाने के? तो शिव जी का चित्र साधन इस हाउस में दिखाना मना है? मना है। समझ नहीं आ रही। यहाँ पे दूसरी चीजों के चित्र दिखाए जा सकते हैं? कौन से चित्र? मगर शिव जी का चित्र नहीं दिखाया जा सकता। अगर मैं कह रहा हूँ कि हमें इनसे प्रोटेक्शन मिली और मैं समझाना चाह रहा हूँ कैसे प्रोटेक्शन मिली, तो बिना फोटो के नहीं दिखाने दे रहे। इसके बाद मेरे पास और चित्र है, मैं सब दिखाना चाहता था। अच्छा, स्पीकर सर रूलर्स को फॉलो करना सीखो। पूरे हिंदुस्तान के दिल में है, पूरा हिंदुस्तान इस चित्र को जानता है, समझता है। Everybody knows this. Do you? Image. मैं तो उसको बोलूँ शक। Because sir, why I got this image? Like, get irritated when he says. It's because there are certain ideas in this image that we defend. Oh yeah, really? That the opposition defends. Smartness. The first idea in the image that we defend is the idea of confronting our fear, of never being scared. That idea is represented in this image, which you are not allowing me to show. By a snake that is placed right near the neck of Shivji. No, bhaiya. The idea behind that is never be scared of anything that you face. No. In fact, Shivji places death 1 inch from his neck. And that is the spirit with which we fought when we were in the opposition. Ye religious hai, matlab, are you here to describe gods? What is the purpose of this? From this idea of resisting, we are still in the opposition. I know. Yeah. What is I know that. And I'm happy and proud to be in the opposition. You'll stay in opposition. Because for us, there is more than power. Oh, really? There is corruption. No. Sure. For you, there is only power. That is the only place you want to be. So when Shivji places the snake near his neck, what he is saying is, I will accept the truth and I will not back down from the truth. What has that got to do with Abhi? After that, a new idea emerges. And of course, I cannot show Shivji's picture, but all of you know it. Do you know it? Behind the left shoulder of Shivji is the Trishul. Now I would like you to understand. Hindi mein to bol le bhai. That there is a reason. Chale, Shivji ke baare mein. That the Trishul, a weapon, has been placed behind the left shoulder. Oh, bhaiya. The Trishul is not a discussion hai kya? Symbol of violence. It is a symbol of non-violence, and that is why it is placed in a place
where Shiva problem kya hai khair hai trishul is ki problem discuss karne ke liye aaye hain religion discuss ho raha hai yahan pe like this it is a symbol of non violence that's why it is placed agenda nahi hai na they don't have agenda when we fought the bjp we were not violent you lost when we defended the truth there was not an ounce of violence in us topic kya hai topic kya hai now we are full of third idea and a very powerful idea that emerges from the idea of truth second courage modi ji I'm so sorry and non violence for the people and that idea of course it is a symbol that many of you hate but that idea is the abhay mudra the symbol of the congress party bad hai yaar abhi talk about the issues and matters as you can see fir dikha raha hai he is also in this image even after being told and jay mahadev and what that rajnath singh ji is looking very surprised yeah kya palti kha rahe ho hinduism kar rahe ho what that abhay mudra shows oh yeah it is the next step of the evolution of the idea which idea of facing the truth fearlessness and ahimsa and ahimsa has महात्मा गांधी जी यूज्ड टू से कहां शिव जी से महात्मा गांधी तक पहुंच गया दैट इट इज नॉट गुड इनफ वो बस हो गया तुम्हारे पार्टी सिंबल हो गया आगे बढ़ो यार कीप दिस इंटरनल इट इज नॉट गुड इनफ टू नॉट पार्टी सिंबल्स पे आके कि कौन किसका पार्टी सिंबल क्या है उस पे डिस्कशन है टू यूज नॉट दे डिस्कस कर रहे हैं पार्टी सिंबल्स के बारे में स्टूपिड दैट यू मेक अदर्स नॉट स्केयर्ड दैट यू हेल्प अदर्स ये सुनना पड़ेगा बिकम फियरलेस दैट यू हेल्प अदर्स बिकम नॉन वायलेंट कम टू द पॉइंट बॉस सो इन अ सेंस अभय मुद्रा इज अ प्रोजेक्शन From Shivji to Hindi the rest of the world. Hindi भाई और मेरे को समझ नहीं आ रहा देश ने क्या करना है तुम्हारा चिन्ह क्या है उसे देश को बनाना है बैठाएगा All of us when we fought the British and they were करना क्या है सिंबल का पार्टी सिंबल से देश का क्या मुद्दा क्या था The Prime Minister of course who has a direct connection with God अच्छा you don't have has a direct speaks directly to God मजाक उड़ा रहा है Yes, the Paramatma speaks to Modi ji's Atma directly. Shameful. Unlike with all humans, Shame we are all biological. We are born, we die, but the Prime Minister is a non-biological being. भाई घटिया आदमी है यार ये तो. And the Prime Minister says Gandhi is dead. And Gandhi was revived by a movie. भैया वी आर विद किसको बोल रहा है भाई एंड अ मूवी रिवाइव अपने लोगों को बता रहा है पीछे बैठे सुभाष चंद्र बोस के साथ है गांधी कर ले जो करना था नो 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 गांधी इज नॉट डेड गांधी इज अलाइव ओ शट अप मैन किस चीज का डिस्कशन है शिव जी फिर उठा के दिखा रहा है अनदर वेरी इंटरेस्टिंग थिंग आई डोंट अरे पार्टी सिंबल के बारे में होगी डिस्कशन यार हां जी लेट्स मूव टू द पॉइंट another thing I noticed that it is not just one religion he talks nonsense that talks about courage bhai god ye aadmi kaisa hai doesn't have all our religions he's always talking talk about courage nonsensical so, things data nahi hai na no data here abhi mana kiya hai ki pictures not allowed dekha kaise gadhe log hain they throw them out आपसे ये अपेक्षा ठीक है मैं दिखाऊंगा नहीं सब कैसे करूं ये डम है ना मैं समझाना चाहता हूं वो समझा नहीं पा रहा हूं मैं समझदार है यहां सब चुनकर आते हैं बात ही बन रही है चुनकर भेजा है मजा नहीं आ रहा है दिमाग खराब जनता ने सबको चुनकर भेजा एड्रेस करें जनता ने कांग्रेस पार्टी ने शिव जी की फोटो दिखा दी है गुस्सा हो गए तुम बैठ जा यार अब देखिए प्लीज मानस किस प्लीज मानस सदस्य किसको बनाने वाले जिसने भी वोट दिया यू एक्सपेक्टिंग टू बिकम प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया आ गया है मैं पढ़ता हूं एड्रेस इधर करें ही सेड उसको तो नॉर्मल एटिकेट्स ही नहीं पता कि क्या करना है समाज के अंदर संसद में क्या पीस मी अपॉन हिम सेड ही गॉड सेड हैव नो फियर गॉड गॉड आई एम विद यू हियरिंग एंड सीन मतलब इस्लाम में भी कहा गया है कि डरना नहीं है और जब तुम डर रहे हो क्या इस्लाम में कॉन्फ्रेंस ऑफ रिलीजन है अच्छा जब इस्लाम की बात कर रहे हैं यहाँ पे रिलीजन के डिस्कशन हो रहा है उसके बाद क्या क्या सेलेंट फीचर्स ऑफ रिलीजन है
ये बन गई अपनी कंट्री का हाल. वेस्टिंग टाइम. फिर दिखा रहे हैं कितना मतलब ही इज वाहेगुरु जी की फतेह. शी ही इज ही हैज नो शेम. ये कर दिया कब. रिलीजन की डिस्कशन है क्या. व्हाट इज डिस्कशन अबाउट. आप हर रोज आक्रमण करते हो करप्शन. गुरु नानक जी जो कितना शेमलेस बंदा है मतलब इसको तो स्कूल में भी रूल्स फॉलो करने नहीं आती होंगी. इसको फोटो फिर भी दिखानी है. पिक्चर्स दिखानी है सर. गुरु नानक जी के चित्र में भी हम इनको इस तरीके से पूजते हैं. आप इस तरीके से टेबल पे मत रखो. देखा. गुड सर. कहाँ रखूँ सर. तरीका ठीक सर. कहाँ रखूँ. यहाँ रखूँ सर. वेरी गुड. आप यहाँ मत. यहाँ रख देता हूँ सर. उसको ये नहीं पता कैसे रखना. भगवान जी को उठा के यूँ क्योंकि कभी किया ही नहीं. अच्छा अरे रिलीजन की डिस्कशन नहीं. Why is he wasting time of the country? इस चित्र में भी आपको अभय मुद्रा दिखाई देगा. गुरु नानक जी बस कर यार. इसे हाथ दिखा रहे हैं. मेरा हाथ. डरो मत. डरो मत. ये डर रहा था इसका मतलब पहले. पंजाब से गुरु नानक जी कि मैं जेल में जाऊंगा. मक्का तक गए. चुप कर यार. थाईलैंड तक गए. What do you want to do? अफगानिस्तान गए. श्रीलंका गए. ये भगवान. ये टॉपिक हो रहा था इंडिया में. किसी से हिंसा नहीं की. नथिंग डू विद द कंट्रीज प्रॉब्लम. अहिंसा की बात की. सत्य की बात की. और किसी को उन्होंने अपनी जिंदगी में नहीं डराया. व्हाट इज इट ऑल. बेसिकली उसके बाद टॉपिक क्या था कि क्या कोई डराता किसी को. जीसस क्राइस्ट की इमेज देखिए. उसमें भी आपको अभय मुद्रा दिखाई देगा. उस टाइप का जीसस क्राइस्ट क्यों नहीं करते दो बारी बताने के बाद. डराओ मत. डराओ मत. और जीसस क्राइस्ट ने कहा कि अगर आपके आपको कोई थप्पड़ मारता है तो दूसरा गाल दिखा. जीसस क्राइस्ट ने ये कब बोला भाई. हमें तो पता ही नहीं. खुद भगवान. पता करना पड़ेगा. डराओ मत. डराओ मत. अहिंसा मतलब मतलब हम देश का समय लगाएंगे. रिलीजियंस के डिस्कशन पे. फ्यूचर ऑफ अ कंट्री देख लो भैया. डराओ मत. इसकी बातें सुनो. अभय मुद्रा मतलब हिंदुस्तान के इतिहास में तीन फाउंडेशनल आइडियाज हैं. मोदी जी ने अपने भाषण में एक दिन कहा कि हिंदुस्तान ने किसी पर आक्रमण नहीं किया. उसका कारण है क्योंकि ये देश अहिंसा का देश है. पागल है तू. अब करेगा. अब करेंगे. अब करेंगे. अब हम करेंगे. डर का देश नहीं है. डर का. तो हमारे सारे के सारे महापुरुषों ने अहिंसा की बात की. डर मिटाने की बात की. What is the point, boss? डरो मत. डरा गया बेचारा. डर गया. इसको मोदी जी ने डरा दिया था. किस लिए बुलाया था. बुलाने के लिए. किस टॉपिक. और दूसरी तरफ शिव जी कहते हैं डरो मत. डराओ मत. शिव जी ने एक अवतार दिखाते हैं. अहिंसा की बात करते हैं. त्रिशूल को जमीन में गाड़ देते हैं. और जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटा हिंसा हिंसा हिंसा. नफरत नफरत नफरत. शट अप. असत्य. यू आर रियली यू आर गोइंग टू डिस्ट्रॉय आवर कंट्री. ये बंदा देश को बर्बाद कर देगा. आप हिंदू हो ही नहीं. अच्छा तुमको हम बताएंगे. ये किया भैया. तो टॉपिक क्या है. देश का हाल क्या कर दिया इस बारी वोट करके. व्हाट इज द टॉपिक. सत्य से नहीं डरना चाहिए. अहिंसा हमारा प्रतीक है. क्या टॉपिक था कंट्री के लिए. क्या ऐसी चलेगी. अब पागलों का 5 साल ऐसे बर्बाद होगा कंट्री का टाइम. कंट्री के भले के लिए बात नहीं करो. बस आपस में लड़ा हो. देश भुगतेगा. ये
करने का, चिल्ला रहे हैं, बोल रहे हैं कि बैठ जाओ, खराब देश के नाम पर बात करो, बैठ जा भाई, सिट डाउन, थैंक यू। व्हाट लो लेवल स्पीच। माननीय आप प्रतिपक्ष के नेता हैं, किसी की भावनाओं को टेस्ट नहीं पहुंचे सर, मुझे बोलने नहीं, नहीं बोलना है, बैठ जाओ। यू लुक गुड ओनली सिटिंग विदाउट स्पीकिंग। विषय बहुत गंभीर है, पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना फ्यूचर ऑफ आर कंट्री, बोल बोल के थक गए थे मोदी जी को, जिता दो मेजोरिटी। अब ऐसे ही जैसे हमने पहले भी कहा था, 5 साल अगले जाएंगे ऐसे वेस्टेज में। पार्लियामेंट में आ रहे हैं, वहां पे डिस्कशन हुई रिलीजन पे कि इनका पार्टी का चिन्ह क्या है, उसका क्या सिग्निफिकेंस है, उस पर डिस्कशन हो रही है, जबकि देश के लिए डिस्कशन हो रही है कि देश में क्या लेके आ रहे हैं, क्या करने वाले हैं, क्या बेटर होने वाला है, देश की प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, ये बात पूरी रिलीजन पे हो रही है। मतलब सारा टाइम बर्बाद हो गया ऑन रिलीजन विच हैज़ नथिंग टू डू विद द प्रॉब्लम, जो देश की प्रॉब्लम है उस पर कुछ नहीं हो रहा है। ऐसे ही 5 साल बर्बाद होंगे, डिवीजन में लोगों को डिवाइड करो, हिंदू ये बोलो कि हिंदुज़म लोग हिंसक हैं, वायलेंस करते हैं, इस तरीके से डिमीन करो, एक दूसरे के रिलीजन पे अटैक करो, लोगों में और दरार डालो, ले आया कितना घटिया, लोगों को और जो है डिस्ट्रॉय करो, लोगों को डिवाइड करो, पाकिस्तान जैसा हाल, पाकिस्तान जैसा हाल बना दो, रिलीजन बेस्ड कर दो हर बंदे को, ऐसे 5 साल जो है अपने देश का टाइम बर्बाद करो और गरीबी में झूलो। और डिफरेंस देख लो, पिछले 5 साल जो थे मोदी जी तब कोई ऐसी बातें नहीं होती थी, क्या बीजेपी की साइड से, गवर्नमेंट की साइड से, मोदी जी की साइड से कोई इस तरह की बातें आपने देखी थी सदन में? इसके आते ही देखो कितना लेवल नीचे गया है सदन की बातों में, ये लेवल कन्वर्सेशन का, डिबेट का लेवल अब क्या हो गया, ऑन रिलीजन आ गया। ये कोई बाहर बैठा हुआ देखे हंसेगा हमारे कंट्री की इशू क्या था, ये क्या बात, कंट्री का इशू क्या था कि कांग्रेस का कि पार्टी का क्या सिंबल, इस पे डिस्कशन थी, ये वो बता रहा है भाई, डरो मत, ये रिलीजन पे थी डिस्कशन, नो, उसको इस सदन के रूल्स नहीं पता, उसको मना करने के बाद भी वो बार बार भगवान जी की उठा उठा के दिखा रहे हैं, और मुझे उसमें इतनी भी डिसेंसी नहीं है कि कैसे भगवान जी के जो होती हैं उनको कैसे ट्रीट करते हैं, कैसे रखते हैं, वो भी उसमें इतनी अक्ल नहीं है, वो उस वो दिखा रहे हैं कि मैं बड़ा नॉलेज, वही पॉइंट है जैसे मैंने कहा था कि लोगों के इंटेलेक्ट पे डिपेंड करता है कि देश को कितनी तेजी से आगे लेके जाते हैं, पीछे करते हैं। मेजॉरिटी ऑफ पीपल, अब जो है 5 साल अगले बर्बाद होने वाले हैं, उसमें कुछ काम होगा, ज़्यादा नहीं हो पाएगा, उसके बाद देखेंगे होता क्या है, बट जो भी प्रोग्रेस थी वो कम हो जाएगी। अगर मोदी जी की फुल मेजॉरिटी होती तो तेजी से प्रोग्रेस होती, अब प्रोग्रेस धीरे होगी, दैट इज व्हाट द आंसर इज। ये ऑपोजिशन है, ये ऑपोजिशन देश को डुबाएगी। चलो यार, आप भी शेयर करना अपने थॉट्स, चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय। तो अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को हिट करो और बेल आइकन को क्लिक करो, ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो मैं लगाऊं आपको उसके बारे में जल्दी से पता चल जाए।